अक्सर हम फारिग टाइम में अपने नकल्स की अपनी उंगलियों के कड़ाके निकालते हैं और नकल्स में से क्रैकिंग साउंड निकाल के बड़ा खुश होते हैं और रिलैक्सिंग फील करते हैं। और हम लोगों के पेरेंट्स हम लोगों को देख लें तो ये कहते हैं कि आप लोगों के जॉइंट्स जो हैं वो घिसना शुरू हो जाएंगे, आर्थराइटिस हो जाएगा। लेकिन आप लोग उनको ये जाकर वीडियो दिखा सकते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं, ये एक मिथ है कि नकल्स में से जो आप क्रैकिंग साउंड निकालते हैं, जो पटाखे बजाते हैं, इससे कभी भी आर्थराइटिस नहीं होता और ये आपके जॉइंट को अफेक्ट नहीं करता। हमारी जो उंगलियों के जॉइंट होते हैं ये साइनोवियल जॉइंट होते हैं। इनकी कैविटी के अंदर, जॉइंट स्पेस के अंदर साइनोवियल फ्लूइड मौजूद होता है और साथ में साइनोवियल मेम्ब्रेन ने इसको सराउंड किया होता है और यहाँ पर मौजूद होता है जॉइंट कैप्सूल। कार्बन डाइऑक्साइड जो कि आपके जॉइंट कैप्सूल के अंदर मौजूद होती है, जब आप उसको फुली स्ट्रेच देते हैं तो वो बाहर निकलती है, जॉइंट स्पेस के अंदर आती है और बबल फॉर्म कर देती है। तब ये बबल फॉर्म होता है तो क्रैकिंग साउंड प्रोड्यूस होती है और उसके कुछ देर के बाद ये बबल जो होते हैं वो डिसअपीयर होना शुरू हो जाते हैं और उसके बाद दोबारा से आप अपने जॉइंट को स्ट्रेच देते हैं और दोबारा से आप अपने नकल्स में से क्रैकिंग